आज हम लॉजिटेक के 120 कीबोर्ड का रिव्यू करेंगे। देखेंगे इसके अंदर क्या क्या स्पेसिफिकेशन है, क्या प्राइस रेंज है। दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने ये कीबोर्ड ओपन कर लिया है पहले ही, तो आप देख सकते हैं। ये आप देख सकते हैं कीबोर्ड का लेआउट दोस्तों। दोस्तों इसके फीचर्स की बात करें तो दोस्तों इसकी लुक्स देख सकते हैं हम, कितनी बेहतरीन लुक्स है इसकी। और दोस्तों ये रेज्ड कीबोर्ड है लॉजिटेक के 120 कीबोर्ड। दोस्तों आप देख सकते हैं यूएसबी टाइप में आता है ये देख सकते हैं आप। और इसके स्पेसिफिकेशन की दोस्तों बात करें, इसका डिज़ाइन बहुत ही बेहतरीन डिज़ाइन है। रेज्ड कीबोर्ड है दोस्तों, यूएसबी में आता है। और इसकी टाइपिंग दोस्तों बहुत ही अच्छी टाइपिंग है, बहुत ही बेहतरीन स्मूथ टाइपिंग। बिल्कुल अगर आप इसको यूज़ करेंगे तो आप देखेंगे कितनी काफ़ी सॉफ्ट और स्मूथ टाइपिंग है इसकी। और इसके की स्ट्रोक्स बहुत ही बेहतरीन है दोस्तों, बहुत ही बेहतरीन। देख सकते हैं आप, कितना देख सकते हैं दोस्तों। और दोस्तों दूसरी बात, ये कीबोर्ड आपको स्पिल रेजिस्टेंट मिलेगा दोस्तों। इसका डिज़ाइन स्पिल रेजिस्टेंट है। और दोस्तों काफ़ी ड्यूरेबल कीबोर्ड है ये। और इसमें आपको अप टू 5 मिलियन की स्ट्रोक्स मिल जाते हैं। और दूसरी बात ये दोस्तों काफ़ी स्ट्रॉन्ग, काफ़ी हार्ड मटेरियल का है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग है ये। और दोस्तों एडजस्टेबल मिलेगा। और इसमें आपको दोस्तों नम लॉक और नम लॉक, कैप्स लॉक और स्क्रॉल लॉक का इंडिकेशन भी मिल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको इसकी इंडिकेशन मिल जाएगी और लाइट इंडिकेशन है दोस्तों। और देख सकते हैं आप कीबोर्ड को, देख सकते हैं बहुत ही बेहतरीन कीबोर्ड है। और ये इसकी बायर है दोस्तों। अगर इसके बैक पैनल, ये इसका दोस्तों बैक पैनल है। देखिए दोस्तों इसमें रबड़ की स्ट्रैप लगे हुए हैं। इससे क्या होता है कि कीबोर्ड आपका स्लिप नहीं होता है। ये आप इसके कीबोर्ड की लैग देख सकते हैं, इसके अंदर भी रबड़ लगे होते हैं। नॉर्मली दोस्तों ये बहुत ही, जैसे 1000 के ऊपर जो कीबोर्ड आते हैं उनके अंदर लगे होते हैं। ये कीबोर्ड आपको नॉर्मली कम प्राइस में मिल जाएगा। देख सकते हैं दोस्तों इसका बैक पैनल आप देख सकते हैं, एक कीबोर्ड की लैग है दोस्तों। और दोस्तों ये तो इसकी स्पेसिफिकेशन है। और अब अगर इसके प्राइस रेंज की बात करते हैं दोस्तों, तो ये कीबोर्ड आपको लगभग 600 से 700 के बीच में मार्केट में मिल जाएगा। अगर आप इसको ऑनलाइन परचेस करते हैं तो हो सकता है आपको और सस्ता मिल जाए। और दोस्तों अगर इसके देखा जाए तो काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है। टाइपिंग अगर आपकी स्पीड इंक्रीज़ नहीं हो रही तो आप इसको ज़रूर एक बार ट्राई करें। और ये कीबोर्ड आपको 1000 की रेंज के अंदर बेस्ट कीबोर्ड के अंदर मिलेगा दोस्तों। बहुत ही बेहतरीन कीबोर्ड है, इसकी कीज़ आप देख सकते हैं। और ये आपको आराम से कम प्राइस रेंज में भी मिलेगा। और काफ़ी अच्छी फीचर्स हैं इस कीबोर्ड के अंदर दोस्तों, जो कि नॉर्मली इस प्राइस रेंज के आपको अंदर नहीं मिलते हैं। इसी के साथ दोस्तों अगर मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।